नमस्कार, फिल्मी बीट में आपका स्वागत है और मैं हूं आपके साथ कृतिका। मेक्सिको के समंदर में मस्ती के मूड में दिखी कैटरीना कैफ, नीले रंग की बिकनी में यूं मचाया कैट ने धमाल। कैटरीना कैफ हाल ही में मेक्सिको में अपना जन्मदिन मनाने पहुंची थी। इस दौरान उन्होंने जमकर मस्ती की और वहां पर क्लिक करवाई तस्वीरों को सोशल मीडिया पर खूब शेयर भी किया। कैटरीना मुंबई लौट चुकी है, लेकिन कुछ घंटों पहले ही उन्होंने इस वेकेशन की दो लेटेस्ट तस्वीरों को शेयर किया है, जिसमें कैटरीना काफी मस्ती करती नजर आ रही है। इन लेटेस्ट तस्वीरों में कैटरीना नीले समुंदर के बीचों बीच किसी बच्चे की तरह खेलती दिखाई दी। कैटरीना की इस तस्वीर ने बीते कुछ घंटों से सोशल मीडिया पर हंगामा मचा दिया है। कैटरीना ने नीले रंग की बिकनी में ली गई इस तस्वीर को शेयर करते हुए कहा कि वो अपने मेक्सिको वेकेशन की आखिरी तस्वीर को शेयर कर रही है। अगर आप गौर करेंगे तो पाएंगे कि इस वेकेशन की तस्वीरों में नीला रंग कुछ ज्यादा ही देखने को मिल रहा है। इन रंगों के आसपास कैटरीना की खुशी देखते ही बन रही है। कैटरीना ने इस वेकेशन को जमकर एंजॉय किया है, ये तस्वीरें इस बात का सबूत है। समुंदर हो, कैफे हो, होटल का रूम हो या फिर मेक्सिको की सड़कें, हर जगह कैटरीना ने जमकर पोजेस दिए हैं। कैटरीना ने कुछ इस अंदाज में अपना जन्मदिन भी मनाया था। जन्मदिन वाले दिन तो कैटरीना के चेहरे पर अलग ही ग्लो दिखाई दिया। बता दें कि कैटरीना ने इस वेकेशन में ली गई इस तस्वीर को जब इंस्टाग्राम पर शेयर किया था तो फैंस और कई सेलेब्स के बीच खलबली सी मच गई थी। यहाँ तक कि अर्जुन कपूर ने ये तक कह दिया था कि कैटरीना जन्मदिन मनाने नहीं बल्कि फोटोशूट करवाने गई हैं। कैटरीना को समंदर के आसपास रहना काफी पसंद है और यही वजह है कि उन्होंने इस वेकेशन को कुछ यूं ही एंजॉय किया है। वही अगर कैटरीना कैफ के बॉयफ्रेंड की बात करें तो कैटरीना कैफ इन दिनों काफी रिलैक्स कर रही हैं। बीते दिनों ही कैटरीना कैफ स्टारर फिल्म भारत बॉक्स ऑफिस पर रिलीज हुई थी और इस फिल्म को दर्शकों का काफी अच्छा रिस्पांस भी मिला है। इस फिल्म में कैटरीना के साथ सलमान खान की जोड़ी नजर आई थी। वही दूसरी तरफ कैटरीना अब सूर्यवंशी में काम कर रही है और इस फिल्म में कैटरीना के साथ अक्षय कुमार नजर आएंगे। बहरहाल इस वीडियो में इतना ही, लेकिन आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा।